मौसम के करवट लेने पर अब सिविल अस्पताल पठानकोट में भी मरीजों की गिनती बढ़नी शुरू हो गई है। इस संबंधी ज्यादा जानकारी देते हुए माहिर डॉक्टर का कहना है कि सबसे ज्यादा चिंता और हैरानी वाली बात युवाओं में बढ़ते हार्ट अटैक के मामलों को देखकर हो रही है। कुछ दिनों तो साडे को शुगर बीपी के काफ़ी मरीज बढ़ गए है ਤੇ ਨਾਲ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ मैं देखा है कि 2-3 हफ्ते के अंदर यंग पेशेंट ਜਿਹੜੇ 35-40 ਦੇ ਲਗਭਗ उन्होंने भी काफ़ी हार्ट अटैक हो रहा है। तो मेरी लोगों की अपील है कि जिदा कि शुगर बीपी की मरीज अपनी दवाई रैगूलर लैन, अपना लगातार कोलेस्ट्रॉल चैक कराते रहन, नियमित भरपूर मतलब कि अपना डॉक्टर की सलाह के नाल ही अपना दवाई लैन ते एक्सरसाइज वगैरह करन, योगा करन ते नाल बाहर तो खाण तो जिवें तलियां चीज़ों तो बचन। तो शुगर वाले मरीज़ जोड़े होंगे है उन्होंने भी हमेशा सुबह शाम सैर करनी चाहिए है तो नाल अपनी रैगूलर दवाई लेनी चाहिए है तो लगातार डॉक्टर को जाके चैकअप कराना चाहिए है। डाइट पक्षों की निर्देश जिदा कि आप हाइपरटेंशन के पेशेंट की गल करिए उन्होंने नमक घट खाना चाहिए है, फल फ्रूट ज़्यादा लेना चाहिए है, जोड़े बंदी शराब तो सिगरट पीते उन्होंने शराब सिगरट तो परहेज करना चाहिए है तो तलियां चीज़ों तो मतलब कि परहेज रखना चाहिए है। तो शुगर के मरीजों लिए उन्होंने मिठिया भी चीज़ां नहीं खानी चाहिए तो जिदा को सानू देखे आलू वाली चीज़ां ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट डाइट नहीं खानी चाहिए जिन्होंने शुगर बच सके। नाल फल फ्रूट च सिर्फ पपीता अमरूद जामुन नहीं खाने चाहिए है। हाई जिदा कि बनाना मैंगो का सीजन चल पैना है पर उन्होंने हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स होंदा है, उस करके शुगर के मरीजों को बनाना तो मैंगो खाने तो बचना चाहिए है। सर जो यकदम किसी की शुगर डाउन चल जाती है सर इमीडिएटली की करना चाहिए? शुगर के मरीजों को अपन देखा गया है कि जो शुगर के मरीज को किडनियां का असर पैना शुरू हो जाता है तो उन्होंने छोटी जी दवाई भी खाने से ही हाइपोग्लिसीमिया का जान का डर रहता है। तो मेरी मतलब जिन्होंने मरीज जिन्होंने किडनी की प्रॉब्लम भी आ गई है ना शुगर है, मैंने उन्होंने घर अगे निवेदन है कि वो हमेशा अपने को चॉकलेट हमेशा रखन जो उन्होंने लगता है कि मरीज थोड़ा थोड़ा बेहोश है, एक ग्लूकोमीटर भी जरूरी होना चाहिए है उन्होंने को ताकि जो मरीज़ की शुगर चेक कर सकन। तो जो मरीज़ की शुगर 60 तो घट आती है उस टाइम कोई चॉकलेट या टॉफ़ी मरीज़ को दे दें ताकि उस टाइम ठीक हो जाए। तो नाल मैं फास्टवे न्यूज़ का बहुत धन्यवाद करना चाहता हाँ क्योंकि फास्टवे न्यूज़ हमेशा ही लोगों की सेवा लिए तत्पर रहता है, लोगों को सेहत सवाह बारे सब कुछ दसदा है ताकि पठानकोट के लोग स्वस्थ रह सकन।